चलो फिर से निन्नी करके दिखाओ। ध्वनि क्या कर रही थी? चलो निन्नी करके दिखा दो, सही से करके दिखा दो। चलो एक बार, हाँ जाओ, चलो चलो चलो। ध्वनि अब निन्नी करेगी। चलो ध्वनि निन्नी कर लो और अब भैया को भी निन्नी कराओ। चलो। क्यों निन्नी नहीं करनी? जल्दी से करके एक बार करके दिखा दो। चलो अच्छे से करके दिखा दो। चल हाँ आप भी सो जाओ। चलो आप भी सो जाओ। हाँ चलो सो जाओ। सो जाओ सही से। फिर से सो जाओ। हाँ ऑरेंज निन्नी करके दिखाओ। चलो हाँ सो जाओ। हाँ चलो अब निन्नी, अब खा लिया, अब निन्नी करके दिखाओ। चलो क्यों? अच्छा चलो भैया को खिला दो। अब आप निन्नी करो ना। अच्छा भैया को निन्नी करा दो। अच्छा भैया को निन्नी करा दो। ठीक है, गोदी में करा दो अपनी। ना गोदी में कैसे कराते हैं? स्टोरी सुना दो उसको। हाँ स्टोरी सुना दो। चली चलो निन्नी कर लो। नहीं नहीं बाय कर दो। अच्छा चलो पापा हाथ से करो।